Hello students, as I told you, we will do some MCQs related to board examination. Clear? The chapters that we had already completed, from that we will do few MCQs. I'll give you the questions plus four options. Solve by yourself, and if you have doubt, then I will solve for you in this class only. Clear? First question we are doing, that is based on P block only, because P block is going on. One question we will do from solution chapter, one from electrochemistry. Daily, matlab every week, we will do some MCQ so that you are able to attempt MCQ's question. Okay? First question is, when zinc combines with dilute nitric acid, one of the product obtained is, question likho, when zinc react with dilute nitric acid, which product obtained? Options are, four options are given. First is NO, second is ammonium nitrate, NO, second is NH4NO3, third is N2O, and the fourth is hydrogen, H2. Fourth is H2. Third option is NO2. Which product obtained when zinc react with dilute HNO3? In morning class, we had done this. Zinc reacted with dilute HNO3. Which product obtained? NO. This. Agar concentrated nitric acid diya hota to NO2. Very dilute diya hota to NH4NO3. Kyun NH4NO3? क्योंकि वेरी डाइल्यूट में NH4NO3 बनता है, जो डीकम्पोज होके N2O और H2O बनाता है. फाइनल तो N2O ही बनता है, लेकिन N2O ऑप्शन तो दिया नहीं है. तो अगर वेरी डाइल्यूट लिखा होता तो करेक्ट आंसर होता NH4NO3. कॉन्सेंट्रेटेड लिखा होता तो NO2, और डाइल्यूट HNO3 लिखा है, इसलिए करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? NO. हाइड्रोजन तो कभी भी नहीं बनेगा. Clear? Second question. Which is anhydride of nitric acid? Second question. Which is anhydride of nitric acid? Which is anhydride of nitric acid? Options are given as NO, second NO2, third is N2O, and D option given as, four options are given. First is NO, second is N2O, third is N2O5, and D option is this N2O4. S options given, which is anhydride of nitric acid. कैसे पता लगाते हैं anhydride? Anhydride मतलब इसमें से पानी निकालना है आपको. HNO3 में से H2O बाहर निकालना है. अब H2O बाहर निकालने के लिए H2 तो होने चाहिए ना. दो नहीं है तो क्या करें? इसको डबल कर दो. इसको डबल कर दो. डबल किया तो क्या बनेगा? H2 N2O6. अब आप इसमें से H2O बाहर निकालो. H2 और एक O बाहर निकालोगे तो क्या बचेगा? N2O5. तो N2O5 is the anhydride of nitric acid. कैसे निकालते हैं anhydride? जो एसिड दिया है उसमें से वाटर बाहर निकालना है. अब वाटर बाहर निकालना है तो फॉर्मूला में H2O तो होना चाहिए ना. बट H2O इज नॉट देयर. व्हाट टू डू? 2H यहां से H2, और यहां से एक ऑक्सीजन निकल जाएगा. क्या बचेगा? N2O5, डाइनाइट्रोजन पेंटोक्साइड.
So dinitrogen pentoxide is anhydride of nitric acid. Clear? Next. Third question likhiye. In Haber's process, metallic oxides catalyze reaction between gaseous nitrogen and hydrogen to give ammonia. We know that Haber process. What is the question? What is the volume of ammonia? Question likho, in Haber process. What is the volume of ammonia in Haber's process? What is the volume of ammonia? What is the volume of ammonia at STP relative to total volume of reactant taken would be क्वेश्चन समझ आ गया. हेबर प्रोसेस में जिसमें आप नाइट्रोजन हाइड्रोजन लेके अमोनिया बनाते हैं उसमें व्हाट इज द वॉल्यूम ऑफ अमोनिया एट एसटीपी रिलेटिव टू द टोटल वॉल्यूम ऑफ रिएक्टेंट टेकन वुड बी. द आंसर इज 1/4, 1/2, सेम, 3/4. ऑप्शन इज 1/4, सेकेंड इज 1/2, third is same and the fourth is 3/4. What is correct answer? Equation likhna hai. N2 plus 3H2 gives 2NH3. What is the volume of ammonia at STP? 2 volume. What is total volume of reactant? 1 and 3, 4 volume. Ye iska kitna hai? Half. So answer is 1/2. In Haber process, what is the volume of ammonia relative to the total volume of the reactant? So total volume of reactant is 4. Relative to that, what is the volume of ammonia? Half of 4, that is 2. So answer is 1/2. हमको reaction आता है, balance करना भी आता है, लेकिन question पूछा उसका answer हमको नहीं आता. तो MCQ solve करोगे तो you know how to answer the given question. Clear? Next question. Next हम कर रहे हैं relative to chemical kinetics chapter. Clear? Fourth question. Eighty-seven point five percent of substance. कोई भी reactant है. 87.5% of substance disintegrate in 45 minutes. Disintegrate in 45 minutes. It is given that the reaction is first order. What is its half-life? Question है,
87.5% substance reactant disintegrate in 45 minutes. This is first order reaction. What will be its half-life? Half-life hota hai the time taken to reduce initial concentration to its half value. मतलब जैसे अगर अपन ने 100 लिया इनिशियली क्योंकि परसेंटेज में दिया हुआ, अगर अपन ने 100 से स्टार्ट किया, कोई सब्सटेंस है जो 100 है तो उसको 50 होने में, 50% डिसइंटीग्रेट होने में कितना टाइम लगेगा, उसको हाफ लाइफ बोलते हैं. 50 डिसइंटीग्रेट हुआ 100 से, 50 से वापस 25 जब बचेगा ये तो कितना डिसइंटीग्रेट हुआ, 75%. यहाँ पे कितना डिसइंटीग्रेट हुआ, 50%. जब 50 से 25 बचेगा, लेफ्ट रहेगा, तब एक हाफ लाइफ और लगेगी. हर रिएक्टेंट को आधा होने में जो टाइम लगता है उसको क्या बोलते हैं, हाफ लाइफ. तो 75% डिसइंटीग्रेटेड इन टू हाफ लाइफ. 25 से और आधा होगा, 12.5%. 12.5 बचेगा. हाउ मच डिसइंटीग्रेटेड, 87.5%. 12.5 अगर लेफ्ट है तो बचा कितना, 87.5%. इतना डिसइंटीग्रेट हो गया. इसके लिए एक और हाफ लाइफ चाहिए. मतलब 100 से 87.5% डिसइंटीग्रेट होने में तीन हाफ लाइफ लग रही है. मतलब 3 हाफ लाइफ इज 45 मिनट्स. तो व्हाट इज वन हाफ लाइफ, वन हाफ लाइफ विल बी 15 मिनट्स. आंसर इज 15 मिनट. ये तो लॉजिकली अपन बता सकते हैं. इसके ऑप्शन भी दिए हैं, 15, 30, 45 और 60. ये ऑप्शन दिया है 15 मिनट, 45 मिनट्स, थर्ड इज 60 मिनट एंड द फोर्थ इज गिवन एज, डी ऑप्शन इज गिवन एज 30 मिनट्स. व्हाट इज करेक्ट आंसर, 15 मिनट्स. हाफ लाइफ का मतलब होता है जैसे अपन ने किसी का 20 ग्राम लिया तो 20 ग्राम से 10 ग्राम बचेगा, बाकी का 10 डिसइंटीग्रेट हुआ. तो जो 50% डिसइंटीग्रेशन में टाइम लगता है उसको हाफ लाइफ बोलते हैं. तो 100 से 50% डिसइंटीग्रेट हुआ, एक हाफ लाइफ. 100 से 75% डिसइंटीग्रेट होता है, दो हाफ लाइफ. 100 से 87.5% डिसइंटीग्रेट होता है तो तीसरी हाफ लाइफ. अगर आपको ये लॉजिक समझ नहीं आता है तो यू कैन राइट फॉर्मूला आल्सो. हमारे पास फॉर्मूला है. कौन सी फॉर्मूला थी फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए? आप ऐसे भी कर सकते हैं. सपोज इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन इज 100, तो व्हाट इज लेफ्ट कॉन्सेंट्रेशन? 87.5 डिसइंटीग्रेट हुआ तो लेफ्ट वुड बी 100 minus 87.5, so it is 12.5. Okay. Time given 45 minutes. First calculate K. Kaise nikalte the K? 2.303 by T. Log R not gone up. Value place karke K nikalo. Phir K se half life nikalte hai. First order ki formula. K mil jayega yahan se. 2.303 by 45 log of 100 upon 12.5. K निकल जाएगा. फिर K से आप क्या निकालोगे? Half life. What is half life? 0.693 upon K. जो K आया वो यहाँ place करो. Half life निकाल. लेकिन it is you know log method. Sometimes maybe log table not given. कभी कभी log table देते हैं, board में तो देते हैं, लेकिन दूसरे exams में हो सकता है log table ना दे. So we should know the short route by which we can find out the answer. Pasand mein aayi? In first order reaction, half-life is the time required to reduce initial concentration to its half value. Pasand mein aayi? Dekhiye isi type ka ek aur question. Next question.
the half life of reaction is half as initial concentration double. And up. Half life of a reaction becomes half if initial concentration double. Initial concentration of reactant double. What is the order of reaction? What is the order of reaction? What is the order of reaction? Options are given as 0.5, 1, 2, 0. 0.5, 1, 2, 0. What is the correct answer? What is correct answer? एक रिलेशन होता है हाफ लाइफ और इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन में. क्या रिलेशन होता है? टी हाफ इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर नॉट रेज्ड टू पावर एन माइनस वन. दिस इज द रिलेशन बिटवीन हाफ लाइफ एंड द इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन. व्हाट इज एन ऑर्डर ऑफ रिएक्शन? ऑर्डर ऑफ रिएक्शन. अब ये कह रहा है हाफ लाइफ हाफ हो जाता है जब आप इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन को डबल कर रहे हैं. हाफ लाइफ बिकम हाफ व्हेन इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन डबल. मींस हाफ लाइफ एंड इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन आर इनवर्सली प्रोपोर्शनल. तो इम्पॉसिबल होगा ना इसको डबल करके ये हाफ कब होगा? जब ये दोनों इनवर्सली प्रोपोर्शनल होंगे. इनवर्सली प्रोपोर्शनल कब होंगे? जब एन इज इक्वल टू टू. एन अगर आप टू प्लेस करोगे तो टी हाफ विल बी 1 by r naught raised to power 2 minus 1 into 1. ठीक है, inversely related. तो जब आप इसको double करोगे, 2 नीचे आएगा, तो half life कैसे हो जाएगी? Half हो जाएगी. So when initial concentration becomes double, half life becomes half. So what is the order of reaction, students? Second order. Answer is C. It is second order reaction. ठीक है, मैक्सिमम ऑर्डर से रिलेटेड है, बाकी सारा तो उन्होंने कैंसिल करवा दिया है, इसलिए ऑर्डर से रिलेटेड ही क्वेश्चंस आएंगे. सी वन मोर. फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन. नेक्स्ट क्वेश्चन. फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन 20% completes in 10 minutes. First order reaction 20% complete in 10 minutes. First order reaction hai 20% complete hone mein 10 minutes lagte hain. Pooch raha hai what is the rate constant? What is rate constant? What is rate constant? Rate constant is denoted by K. Karo aap solve karo. Main options deti hu. Options are given as 0.223 minute, 0.223 minute inverse. Second option hai 0.0223 minute inverse. Third option diya hua hai 2.33 minute inverse. चौथा ऑप्शन दिया हुआ है 22.3 minute inverse. Solve it, then I'll show for you. First order का rate constant निकालना है. Rate constant का
फॉर्मूला अप्लाई करो, k वैल्यू अप्लाई करो. व्हाट इज k? 20% reaction khatam hua agar initial concentration 100 hai to what is with final concentration 20 sorry 80 20% reaction over what is reaction left 80 left total 80% left so r will be 80 r not will be 100. Time is given as 10 minute, t is given as 10 minute. First place karo value k ahead. 2.303/10 log of 100 upon 80. 100 upon 80. Solve value usko log calculate karo. Take 0 point. This log of 1.125. इसका लॉग देख लो और आंसर निकाल के टिक करो. मल्टीप्लाई करके बताओ कितना आता है. ट्वेंटी परसेंट कंप्लीटेड. तो अगर इनिशियल इज 100, व्हाट इज लेफ्ट 80. 30% कंप्लीट लिखा होता तो व्हाट इज आर 70. ओके सो टाइम विल बी 10 मिनट्स. मल्टीप्लाई कर तो आंसर आ जाएगा. ओके देख लेना क्या आंसर आता है, उसको टिक कर देना. नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन. एक ऑर्गेनिक से रिलेटेड क्वेश्चन करते हैं. व्हाट इज इट्स नेम? मिथाइल साइक्लोहेक्सेन. मिथाइल साइक्लोहेक्सेन. इफ इट इज ट्रीटेड विथ क्लोरीन इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट, व्हाट इज द प्रोडक्ट ऑब्टेन? If it is treated with chlorine in presence of sunlight, what is the product obtained? सबसे पहले तो पता होना चाहिए what type of reaction it is. Substitution. Sunlight है. Substitution reaction. कौन सी reaction होगी? Substitution. Hydrogen replace होगा और Cl बनेगा. कितने टाइप के हाइड्रोजन है वो पहले पता करना पड़ेगा. सी मिथाइल साइक्लोहेक्सेन में CH3 એટલે આ જે હાઇડ્રોજન છે એ પ્રાઇમરી હાઇડ્રોજન છે. કઈ હાઇડ્રોજન છે? પ્રાઇમરી. અહીંયા બધે શું હોય? CH2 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 અને CH2. ઇનમે કોણ સે હાઇડ્રોજન હે? સારે સેકન્ડરી હાઇડ્રોજન. યે વાલા 2 degree hydrogen. यहां पे जो एक हाइड्रोजन छुपा हुआ है इस कार्बन के साथ, दैट हाइड्रोजन इज टर्शियरी हाइड्रोजन. ये जो हाइड्रोजन है कौन सा है? टर्शियरी हाइड्रोजन. एंड वी नो दैट टर्शियरी फ्री रेडिकल इज मोस्ट स्टेबल. तो विच हाइड्रोजन विल सब्स्टिट्यूट बाय Cl? टर्शियरी हाइड्रोजन. प्रोडक्ट क्या बनेगा? X वुड बी लाइक दिस. यहाँ पे Cl, यहाँ पे Cl. दूसरे ऑप्शन ऐसे दिए होंगे, यहां से यहाँ पे CH2Cl. और ऑप्शन दिया होगा यहाँ पे CH3 as it is, इधर Cl. और चौथा ऑप्शन दिया होगा इधर CH3 और यहाँ पे Cl. आपसे पूछेगा विच इज करेक्ट. दिस इज सपोज A, दिस इज B, दिस इज C एंड दिस इज D. विच इज करेक्ट? कार्बन का है. बिकॉज टर्शियरी फ्री रेडिकल इज
most stable. So tertiary hydrogen will be replaced by Cl, and this is the product obtained. One chloro, one methyl cyclohexane. क्या नाम होगा? One chloro, one methyl cyclohexane. क्लियर? नेक्स्ट देखो, अगर यही क्वेश्चन ऐसे लिखा होता, रिंग बना देता बीच में, अब बोलता आपसे क्लोरीन और सल्फाइड, व्हाट इज द प्रोडक्ट ऑफ ए, क्या बनेगा प्रोडक्ट, वाई लिख लेते हैं इसको, वाई लिख लेते हैं, सुबन से वाई, खाली एक सर्कल का फर्क है, और सर्कल से तो नेचर ही चेंज हो जाता है कंपाउंड का. ऊपर जो लिखा है साइक्लोहेक्सेन है वो एलिफेटिक है, और जो नीचे लिखा है वो एरोमेटिक है. अब क्या प्रोडक्ट बनेगा? अब ये जो है एरोमेटिक कंपाउंड हो गया, और एरोमेटिक कंपाउंड्स में फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन नहीं होता है. कहां पे होता है? साइड में, यहां पे होता है. इस केस में जो प्रोडक्ट बनेगा वो क्या होगा? CH2Cl. यहाँ पे लिखा है तो मैं यहाँ लिख देती CH2Cl. नाम होगा बेंजाइल क्लोराइड. नाम बेंजाइल क्लोराइड. क्लोरोमेथाइल बेंजीन. क्या बोलेंगे? क्लोरोमेथाइल बेंजीन. समझा? एलिफेटिक कंपाउंड है. एलिफेटिक कंपाउंड यस. हेलो, एनी डाउट बेटा? सो नेम इज बेंजाइल क्लोराइड और क्लोरोमिथाइल बेंजीन. अंडरस्टूड? साइड चेन में सब्स्टिट्यूशन, रिंग में नहीं. फिर एक और देखो, अगर ऐसा होता, डिफरेंस देखिए, कुछ भी पूछ सकता है. यहां पे रिंग क्लोरीन, बट दिस टाइम है फिसियल फ्री, नॉट सनलाइट. नाउ व्हाट इज द प्रोडक्ट? आवाज से पूछना है, प्रेजेंट ले लीजिए जेड सुबह से. व्हाट इज इट? बोलिए. ये भी सब्स्टिट्यूशन ही है. थर्ड जो रिएक्शन अपन लिख रहे हैं, दैट इज ऑल्सो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, बट दिस टाइम इट इज नॉट फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन. FeCl3 यूज किया है, सो इट इज इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन. कौन सा होगा? इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन. इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन. अब रिंग में सब्स्टिट्यूशन होगा यहां पर. ये ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है, इसलिए ऑर्थो और पैरा पे प्रोडक्ट बनेगा. क्या प्रोडक्ट बनेंगे? ऑर्थो क्लोरो टोलुइन प्लस पैरा क्लोरो टोलुइन. ऑर्थो क्लोरो टोलुइन पैरा क्लोरो टोलुइन. समझ आए तीनों टाइप की रिएक्शंस? अब मैं आपको दो क्वेश्चंस देती हूँ, आप मुझे सॉल्व करके बताइए अगर आपको समझ आया है तो. नेक्स्ट टाइम वेनसडे ना हलो अल्किन हलो अरिन चैप्टर भणीने आवजो, એમાંથી આપણે એમસીક્યુઝ કરશું. તમને ભણેલું હશે તો તમને એમસીક્યુઝ કરવાની મજા આવશે. ઓકે, એટલે કયું છે? ડિલીટેડ પોર્શનમાંથી નહીં કરીએ આપણે, જેટલું છે સિલેબસમાં, બોર્ડના સિલેબસમાં, એમાંથી આપણે ક્વેશ્ચન્સ કરશું. કયું ચેપ્ટર? હેલો અલ્કે હેલો અરે. એ વાંચીને આવજો, એની રિએક્શન્સ લર્ન કરજો, સો દેટ યુ નો હાઉ ટુ સોલ્વ એમસીક્યુઝ. ઓકે, રાઈટ નાઉ આઈ એમ ગિવિંગ યુ ટુ ક્વેશ્ચન્સ. અગર એ સમજ આયા હે તો ગિવ મી આન્સર્સ ફોર two question. First one is, chlorine in presence of sunlight, what is the product obtained? X. Second is,